फ्रेंड्स, ये है महिंद्रा XUV 500 और आज हम चेंज करेंगे इसके लोअर आर्म बुश एंड बॉल जॉइंट्स। तो फिर चलते हैं और शुरू करते हैं। यहाँ पर खोलेंगे हम फ्रंट बोल्ट, रियर बोल्ट एंड नकल बोल्ट। तो फाइनली आ चुका है हमारा लोअर आर्म बाहर, सेकंड लोअर आर्म बाहर। तो कुछ इस तरह से लगने वाले हैं हमारे रियर बुश, फ्रंट बुश एंड बॉल जॉइंट। अब हम आ चुके हैं प्रेस मशीन पर और इस तरह से लगाए जाते हैं हमारे बुश। फाइनली हमने लगवा लिए हैं बुश, बॉल जॉइंट्स। तो दोनों आर्म्स हो चुके हैं हमारे कंप्लीट। तो अब हम करेंगे इसको फिट, फ्रंट बोल्ट, रियर बोल्ट और लास्ट में हम लगाने वाले हैं इसका नकल बोल्ट। तो फाइनली हम फिट कर रहे हैं इसका नकल बोल्ट। अब हम करेंगे इसके सभी नट और बोल्ट को अच्छे से टाइट, नकल बोल्ट्स को भी करेंगे अच्छे से टाइट और उसके बाद हम लगाने वाले हैं इसके टाई रॉड एंड को। सो हमारा टाई रॉड भी टाइट हो चुका है और सभी बोल्ट्स को हम करेंगे एक बार चेक। तो सभी बोल्ट्स हमारे टाइट हो चुके हैं। उसके बाद लगाएंगे हम टायर को और गाड़ी तैयार है हमारी लॉन्ग और स्मूथ ड्राइव के लिए।